अमान से लदा हुआ एक बहरी जहाज महू सफर था कि तेज हवाओं की वजह से वो उल्टने लगा। करीब था कि जहाज डूब जाता। इसमें मौजूद ताजरों ने कहा कि बोझ हल्का करने के लिए कुछ सामान समंदर बरद करते हैं। ताजरों ने मशूरा करके तय किया कि सबसे ज्यादा सामान जिसका हो वही फेंक देंगे। जहाज का ज्यादातर लोड एक ही ताजिर का था। उसने एतराज किया कि सिर्फ मेरा सामान क्यों, सबके माल में से थोड़ा थोड़ा फेंक देते हैं। उन्होंने जबरदस्ती उस नए ताजिर को सामान समेत समंदर में फेंक दिया। कुदरत की शान के समंदर की मौजें उसके साथ खेलने लगें। इसे अपनी हलाकत का यकीन हो गया। जब होश आया तो क्या देखता है कि लहरों ने उसे साहिल पर फेंक दिया है। ये एक गैर आबाद जजीरा था। जान बचने पर उसने रब का शुक्र अदा किया, अपनी सांसें बेहाल की। वहां पड़ी लकड़ियों को जमा करके सिर छिपाने के लिए एक झोंपड़ी सी बनाई। अगले रोज उसे कुछ खरगोश भी नजर आए। इनका शिकार करके गुजर बसर करता रहा। एक दिन ऐसा हुआ कि वो खाना पका रहा था कि उसकी झोंपड़ी को आग लग गई। उसने बहुत कोशिश की मगर आग पर काबू न पा सका। उसने जोर से पुकारना शुरू किया, तूने मुझे समंदर में फेंक दिया, मेरा सारा सामान गरक हो गया। अब यही झोंपड़ी थी मेरी कल कायनात, उसे भी जलाकर राख कर दिया। अब मैं क्या करूं? ये शकवा करके वो खाली पेट सो गया। सुबह जागा तो अजीब मंजर था। देखा कि एक किश्ती साहिल पर लगी है और मिलाह उसे लेने आए हैं। उसने मलाहों से पूछा कि तुम्हें मेरे बारे में कैसे पता चला? उन्होंने जो जवाब दिया उससे ताजिर हैरान रह गया। मलाहों ने कहा कि हमें पता था कि ये जजीरा गैर आबाद है, लेकिन दौर से धुआं उठता हुआ नजर आया तो समझे शायद कोई यहां फंसा हुआ है जिसे बचाना चाहिए, इसलिए हम तुम्हारे पास आए। फिर ताजिर ने अपने पूरा किस्सा सुनाया तो मिलाहों ने यह कहकर उसे मजीद हैरान कर दिया कि जिस जहाज से तुम्हें समंदर में फेंका गया वो आगे जाकर गरक हो गया। ये सुनकर ताजिर सजदे में गिर गया, रब का शुक्र अदा करने लगा और कहा कि पाक है वो जात जिसने मुझे बचाने के लिए ताजिरों के हाथों समंदर में फंकवाया। बेशक अपने बंदों के बारे में वही ज्यादा जानने वाला है। अखलाकी सबक, हालात जितने भी सख्त हो जाएं, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। हर हाल में अपने रब पर भरोसा रखिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मेहरबानी।